अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक यूट्यूब चैनल आईसीसी टेक्निकल। तो आज की वीडियो में मैं एक हायर का स्पिनर होता है यानी ड्रायर, उसको हम रिपेयर करेंगे। तो कस्टमर हमारे पास ये कंप्लेन लेकर आया था कि इसके अंदर से आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। तो पहले मैं ड्रायर मशीन को ऑन करके आपको इसका जो साउंड यानी इसके अंदर से जो आवाज़ आ रही है वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो इस तरह की आवाज़ आए तो किस चीज़ का फ़ॉल्ट होता है। तो ड्रायर मशीन जो है उसको मैंने ऑन कर दिया, तो आप इसका साउंड सुन सकते हैं। अगर ड्रायर मशीन से इस तरह का साउंड आ रहा हो तो ये इसकी सील का फ़ॉल्ट होता है। तो इसकी सील कहाँ पे लगी होती है, उसको किस तरह से चेंज करना है, वो मुकम्मल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो बाद लोग ऐसा करते हैं कि वो ड्रायर मशीन से आवाज़ आ रही है लेकिन हमारी जो ड्रायर मशीन है वो बिल्कुल ठीक चल रही है, तो हमें रिपेयर कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसे टाइम से रिपेयर नहीं करवाएंगे, अगर आपकी सील ज़्यादा लीक हो सकती है या कुछ और फॉल्ट आ सकता है, तो नीचे हमारी जो मोटर लगी होती है ड्रायर की, उसके अंदर अगर पानी चला जाएगा तो शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है, मोटर जल भी सकती है। तो फिर हमारी जो ड्रायर मशीन है इसका ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इससे बेहतर यही है कि आप अगर इससे थोड़ी सी आवाज़ आने लग पड़े तो इसको चेक करवाएं, इसकी सील जो है उसको आप किसी भी कारीगर से चेंज करवाएं, क्योंकि सील चेंज करवाने में इतना ज़्यादा ख़र्चा नहीं आता। अगर ये लीक कर जाए, हमारी मोटर के अंदर पानी चला जाए, तो फिर ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इससे बेहतर यही है कि आप इसको टाइम से चेंज करवाएं। तो ये सील कहाँ पे लगी होती है, इसको किस तरीके से चेंज करना है, ड्रम मशीन को किस तरह ओपन करना है, वो मुकम्मल तरीका इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और ऐसी इंटरेस्टिंग और मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए बेल के नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर दें, ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आपका टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो ये हायर की ड्रायर मशीन है। इसका फ़ॉल्ट ये था कि इसके अंदर से आवाज़ यानी ये साउंड आ रहा था, बाकी ये बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रही थी, यानी ये कपड़ों को ड्रायर कर रही थी, सुखा रही थी, तो आवाज़ ही दे रही थी। तो इसका साउंड जो था वो इसकी सील का फ़ॉल्ट था जिसकी वजह से आ रहा था। तो इसको ओपन करने के लिए पहले हमने पीछे इसकी कनेक्शन प्लेट लगी हुई है, इसको हमने ओपन कर लेना है। तो कनेक्शन प्लेट को ओपन करने के लिए इसके नीचे दो स्क्रू नट लगे हुए हैं, इन दोनों को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसको इजीली हम निकाल सकते हैं। तो इसके दोनों स्क्रू नट जो वो मैंने खोल लिए। तो इनको खोलने के बाद आप इसकी जो प्लेट है इसको आप पकड़ के नीचे की तरफ खींचेंगे तो ये इजीली निकल आएगी, क्योंकि इसके दोनों साइडों पे लॉक लगे होते हैं, ये नीचे की तरफ ही निकलेगी। तो ये इसको हमने ओपन कर लिया। तो इसको निकालने के बाद हमने इसका जो ड्रम होता है उसको हमने निकालना है। तो उसको निकालने के लिए ये मोटर के ऊपर जो पुली लगी होती है उसके ऊपर एक नट जो लगा होता है वो मोटर वाली साइड पर नीचे लगा होता है मोटर के साथ पुली को टाइट करने के लिए, और एक नट ऊपर लगा होता है जो ड्रम को लगा होता है। तो ऊपर वाला जो नट होता है उसको हमने ओपन कर लेना है यानी खोल लेना है। इसको आमतौर पे 8 नंबर या 10 नंबर का टी रड लगता है। तो उसको ओपन करने के बाद हमारा जो ड्रम है उसको हम ऊपर की तरफ इजीली निकाल सकते हैं। तो पहले मैं इसका जो पुली का नट है उसको हम खोल लेते हैं। ड्रायर का जो नट है वो मैंने ओपन कर लिए। तो इसको ओपन करने के बाद जो ऊपर हमारा कवर लगा हुआ है यानी जो ढक्कन लगा हुआ है और साथ उसके टाइमर लगा हुआ है, वो पूरा जो पैनल ऊपर लगा हुआ उसको हमने उतारना है, क्योंकि उसको हम उतारेंगे तो फिर ही हमारा ड्रम निकल सकता है। तो वो टाइमर से दो वायरें नीचे आ रही होती है जो आके हमारी मोटर के साथ कनेक्शन हुआ होता है। तो उन वायरों को हम ओपन करेंगे यानी कनेक्शन खोलेंगे तो फिर ही हम ऊपर वाला कवर इजीली उतार सकते हैं। तो उसका कनेक्शन जो लगा हुआ था उसको आपने ये करना है कि कनेक्शन जो उतारना है जहाँ पे इसका जॉइंट लगा होता है वहाँ से आपने वायर को थोड़ा सा छोड़ के फिर आपने इसको कटर की मदद से या किसी और चीज़ की मदद से इसको काट लेना है। वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि दोबारा जब आपने कनेक्शन करने होते हैं तो वो वायर जहाँ से हमने काटी थी तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे इस कलर की वायर लगी थी तो यहाँ पे इस कलर की वायर लगी थी। तो इसलिए ईजी रहता है दोबारा कनेक्शन करने के लिए। तो इसकी वायर ये आप देख सकते हैं, इनको मैंने थोड़ा सा यानी इंच या एक आधा इंच छोड़ के इसको हमने जो है वो काट लेना है। तो इसकी दोनों वायरें जो वो मैंने काट लिए। तो अब हमारा जो ऊपर वाला कवर यानी पैनल लगा वो इजीली उतर जाएगा। तो ड्रायर मशीन जो है इसको हम सीधा खड़ा कर लेते हैं, तो इससे इजी हो जाएगा इसका जो ऊपर वाला पैनल है खोलने के लिए। तो इसको खोलने के लिए इसके दोनों साइडों पे दो स्क्रू नट लगे होते हैं। ये आप देख सकते हैं, एक स्क्रू नट इस तरफ लगा हो, इसी तरह दूसरी साइड पे भी स्क्रू नट लगा होता है, और इसकी बैक साइड पे 3 स्क्रू नट लगे होते हैं। तो इनको ओपन करने के बाद ही हम इसका ऊपर वाला कवर उतारेंगे तो फिर ही हमारा ड्रम निकलेगा।
तो ड्रम निकलेगा तो ड्रम के नीचे इसकी जो सील होती है वो लगी होती है, तो फिर ही हम इसकी सील को ओपन कर सकते हैं। तो इसके पहले जो चारों स्क्रू नट लगे हुए हैं इनको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद फिर हम इसका जो ड्रम है उसको बाहर निकाल लेंगे। टाइमर वाला जो पैनल था वो हमने ओपन कर लिया है, क्योंकि इसके हमने सारे स्क्रू नट खोल दिए हैं। तो अब आप इसको नॉर्मली ऊपर की तरफ उठाएंगे तो ये निकल जाएगा। तो इसको निकाल लिया हमने, ये आप देख सकते हैं। अब इसका जो ड्रम है वो बिल्कुल ओपन नज़र आ रहा है। तो ड्रम का जो नट था वो हमने पहले ही पुली से खोल दिया था। तो अब आप जो ड्रम को है ऊपर की तरफ खींचेंगे तो हमारा जो ड्रम है वो भी निकल जाएगा। तो ये ड्रम की जो शाफट थी यही नीचे पुली के अंदर वाली साइड पे लगी हुई थी। तो ये आप देख सकते हैं इसकी सील की जो कंडीशन है वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, यानी इसका जो बुश है वो अंदर से फ्री हो चुका था, तो जिसकी वजह से इसका बुश शाफट के साथ लग रहा था, तो लगने की वजह से ये साउंड कर रहा था। तो इसकी सील को ओपन करने के लिए ये साइडों पे स्क्रू नट लगे हुए हैं। इनको हम अगर खोलेंगे तो हमारा जो नीचे मोटर वाली बेस होगी वो अलहदा हो जाएगी, और जिस हिस्से में हमारी सील लगी हुई है ऊपर वाला वो अलहदा हो जाएगा। क्योंकि इसको हम अलहदा करेंगे तो फिर ही हमारी सील निकलेगी, क्योंकि सील के जो लाक लगे होते हैं वो अंदर वाली साइड पे लगे होते हैं। तो इस तरह हम इसको, क्योंकि ये पीछे जो कनेक्शन प्लेट लगी हुई है तो ये तो वो थोड़ी सी जगह है, यहाँ से हम इसको ओपन नहीं कर सकते। तो हमें इसका जो मोटर वाली बेस है और जो ऊपर वाला कवर है इसको हमें दोनों को अलहदा करना पड़ेगा। अलहदा करने के बाद फिर ही हम इसकी जो सील है वो निकाल सकते हैं। जब हमारी ड्राइंग मशीन इतनी देर चल जाती है, यानी 2 साल या 3 साल, इतनी देर चलने के बाद इसकी जो सील के अंदर बुश लगा होता है उसके अंदर प्ले आ जाती है। तो प्ले आने की वजह से हमारी जो ड्रम की शाफर होती है वो लोहे की होती है, तो वो जो बुश होता है उसके साथ रगड़ती रहती है। तो जब वो रगड़ होती है तो रगड़ने की वजह से इसके अंदर से आवाज़ आने लग पड़ती है। तो अगर हम इसको टाइम से रिपेयर ना करवाएं तो वो ज़्यादा सील ख़राब होने की वजह से सील फट भी सकती है, या उसकी जो सील है वो लीक भी हो सकती है। तो जिस वजह से इसके अंदर जो पानी ड्रायर का कपड़ों का निकलता है वो नीचे हमारी मोटर के अंदर अगर चला जाए तो मोटर जल भी सकती है, कोई और भी मसला हो सकता है। तो इससे बेहतर है कि जब भी इसके अंदर से थोड़ी बहुत ही आवाज़ आने लग पड़े तो इसकी सील का ही फॉल्ट होता है, तो आपको चाहिए कि आप इसको टाइम से रिपेयर करवाएं। तो इसका पाइप भी हम निकाल लेते हैं। तो पाइप जो होता है वो ऊपर जहाँ पे सील लगी होती है उस वाले हिस्से को लगा होता है। तो पाइप जो है वो निकल चुका है, स्क्रू नट भी इसके ओपन कर लिए। तो यह देख सकते हैं इसका जो मोटर वाली बेस थी वो बिल्कुल अलहदा हो चुकी है, और जो हमारी सील वाला हिस्सा था वो भी अलहदा हो चुका है। तो अब हम इस सील को जो ईज़िली नॉर्मली आसान तरीके से निकाल लेंगे। अब सील को निकालने के लिए मैं आपको बहुत ही ईजी और आसान तरीका बताऊंगा। वो तरीकाकार ये होगा कि आपने इसको ऐसे नहीं निकालना। आपने पहले कोई हीट गन या किसी हेयर ड्रायर किसी चीज़ की मदद से इसको आपने इसके जो प्लास्टिक का करा लगा हुआ लाखों वाला इनको आपने हीट देनी है हल्की सी, क्योंकि हीट देने की वजह से ये प्लास्टिक होते हैं अंदर वाली साइड पे स्मद लगी होती है तो ये नरम हो जाएगा। तो नरम होने की वजह से ये इजीली निकल जाएगा। तो वैसे तो अगर हम हीट ना देंगे तो फिर इसके साथ ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। तो ये ज़बरदस्ती करेंगे तो फिर और भी फॉल्ट आ सकता है, सील का करा भी टूट सकता है, इसका अगर कोई लाक टूट जाए फिर ये अच्छे तरीके से बैठती नहीं सील, और ड्रम जो है अगर वो भी टूट सकता है। तो इससे बेहतर ये है कि आपको इसको हीट दे लें। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने हीट दे दी, अब ये नरम हो चुका है। तो अब आपने इसके अपने हाथों की मदद से इसके जो लाक है इनको दोनों साइडों से पकड़ के नीचे की तरफ जब प्रेस करेंगे तो सील हमारी निकल जाएगी। तो ये दोस्तों इजीली सील हमारी जो है वो निकल चुकी है। गर्म करने की वजह से कोई हमें परेशानी नहीं हुई। तो सील की कंडीशन आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। अगर ये थोड़ी देर और भी चलती यानी 1 महीना या 15-20 दिन तो ये लाजमी लीक कर जाती। तो लीक करने की वजह से हमारी मोटर जो है उसके अंदर पानी चला जा सकता था। तो इससे बेहतर ये था कि कस्टमर ने टाइम से इसको रिपेयर करवा लिया। मार्केट से जो मुझे सील मिली है इसके साथ की सेम टू सेम वो हमें लकी कंपनी की मिली है। तो ये कंपनी की क्वालिटी भी अच्छी होती है। तो इस सील का जो साइज़ था वो 12 मिली का था। तो पहले इस सील को मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, इसकी क्वालिटी क्या है, इसका साइज़ क्या है। तो इसके साथ जो करा होता है वो न्यू सील के साथ ही आता है। तो ये आप देख सकते हैं कि सील के ऊपर भी 12 मिली लिखा हुआ है। तो इसका जो साथ करा होता है इससे बेहतर ये होता है कि अगर आपका जो पुराने वाला करा होता है उसके आप देख सकते हैं कि उसके लाख जो लगे हुए हैं वो ज़्यादा लगे हुए हैं, और वो है भी अच्छी क्वालिटी का। तो इसके लिए मैं करूँगा कि इसका जो करा है वो मैं चेंज कर दूँगा। तो पहले सील को हम ड्रम के अंदर डाल के बाहर ही चेक कर लेंगे कि इसका साइज़ जो है वो ड्रम की जो शाफ्ट है उसके साथ बिल्कुल सेम है। क्योंकि अगर सील को इंस्टॉल करने के बाद हम ड्रम लगाएंगे, अगर कोई मसला आ जाए यानी शाफ्ट मोटी होगी कि उसके अंदर नहीं जाएगी
या शाफ्ट ब्रेक हो जाएगी, प्ले आ जाएगी। तो इससे बेहतर ये है कि आप सील को पहले ड्रम की शाफ्ट के अंदर डाल के चेक कर लें। तो अब जो है वो मैं सील का जो करा है वो पुराने करे के साथ चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे पुराना करा जो था वो अच्छी क्वालिटी का लगा, उसके जो लॉक थे वो भी ज़्यादा थे। तो इनका साइज़ जो है वो सेम टू सेम है। तो ये आप सकते हैं कि सील के अंदर छोटी सी जड़ी यानी बनी हुई है, तो इसके अंदर हमारा जो करा था वो इंस्टॉल होगा। ये मैंने इसलिए चेंज करा क्योंकि इसके लॉक भी जो थे वो ज़रा नज़दीक नज़दीक थे, क्वालिटी भी अच्छी थी। मुझे लगा कि इसके साथ ये सील जो है वो ज़्यादा अच्छी तरीके से बैठेगी, यानी टाइट करके लगेगी, जिससे पानी जो है वो लीक होने के चांसेस कम हो गए। सील हमारी जो है वो तैयार हो चुकी है। तो अब हमने इसके सील के अंदर जो है वो ग्रीस लगानी है। तो ग्रीस लगाने का तरीकाकार ये होगा कि आपने दोनों साइडों से भी अच्छी तरीके से लगा देनी है। जो ऊपर वाली साइड होगी उसके अंदर वाली साइड पे थोड़ा सा खला होता है, तो वो खला कंपनी वालों ने खुद छोड़ा होता है कि इसके अंदर से जो ग्रीस होती है वो आप इसको अच्छी तरीके से भर दें, ताकि वो ज़्यादा लंबे अरसे तक चल सकें। क्योंकि जब इसके अंदर से ग्रीस ख़त्म हो जाएगी तो फिर भी जो बुश जो है वो शाफ्ट के साथ जब टकराएगा या रगड़ेगा, रगड़ खाएगा, तो फिर भी इसके अंदर से आवाज़ आ सकती है। तो ग्रीस जो है वो मैंने अच्छे तरीके से भर दी है। अब जो हम सील को जो है वो बॉडी के अंदर फिट करते हैं। तो उसको फिट करने के लिए आप देख सकते हैं कि बॉडी के अंदर ये करा सा बना हुआ सील का, इसके अंदर आपने जो है वो स्मद को जो है वो लगा देना है। तो इसके अंदर लगाने के बाद सील के भी हमने बाहर वाली साइड पे स्मद लगा देनी है। सील जो हमारी वो स्मद के बगैर भी चल सकती है, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप स्मद लगा दें, इससे हमारी जो सील की है वो ज़्यादा मजबूती हो जाएगी, पानी लीक नहीं होगा। ये देख सकते हैं कि इसकी बाहर वाली साइड से भी आपने हल्की हल्की सी स्मद लगा देनी है। तो यहाँ पे स्मद लगाने के बाद सील को जो है वो आपने ऊपर से रख के इसको अपने हाथों से दोनों तरफ से दबा देना है। तो दबाने के बाद इसके लॉक जो है वो बैठ जाएंगे। स्मद जो है वो इसको भी लग चुकी है। तो अब जो हम सील को इसके अंदर फिट करते हैं, ये आप जानते हो कि आपने इसको इस तरीके से रख के आपने फिट कर देना है। न्यू सील के अंदर जो करा था वो मैंने पुराना ही लगाया था। तो ये करा जो है यानी सील जो है वो थोड़ी मुश्किल तरीके से लगेगी। तो इसका ये तरीका ये होगा कि आपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से दो दो ला करके इसको हमने बिठा देना है। क्योंकि अगर हम न्यू करा लगाते वो हल्का था, यानी वो हमारी जो सील थी वो ढीली लगनी थी, यानी वो घूमती रहती थी। तो इससे जो हमारी सील है वो टाइट करके लगेगी। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो सील है वो अच्छे तरीके से बैठ चुकी है, इंस्टॉल हो चुकी है। तो अब हम जो है वो ड्रायर मशीन को वापस इंस्टॉल करेंगे। तो ड्रायर मशीन को वापस फिटिंग करने का तरीकाकार ये होगा कि पहले हमने जो इसकी मोटर वाली बेस है उसके अंदर से हमने ड्रेन पाइप को निकालना है। निकालने के बाद जो उसकी सील वाली बॉडी थी उसको हमने मोटर वाली बेस के ऊपर रख के जो इसके स्क्रू नट ओपन किए थे, दो स्क्रू नट इसके साइडों पे लगे होते हैं और दो पीछे लगे होते हैं, इनको आपने अच्छे तरीके से लगा देना है। तो इनको लगाने के बाद हमारी जो ड्रायर मशीन का था मोटर और जो सील वाला हिस्सा था वो मुकम्मल हो जाएगा। उसको मुकम्मल के करने के बाद फिर हमने जो उसका ड्रम निकाला था उसको हमने लगाना है। तो उसको लगाने के लिए हमने सील से अंदर से उसकी शाफ्ट को गुजार के नीचे जो मोटर के ऊपर पुली लगी होगी उसके अंदर हमने इसको लगा देना है। ड्रायर की बॉडी की जो फिटिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है। तो अब हमने इसके अंदर जो ड्रम था उसको हमने फिट करना है। तो इसकी शाफ्ट को हमने सील के अंदर से गुजार के नीचे आपने जो मोटर के ऊपर पुली लगी हुई है उसके अंदर हमने ड्रायर की शाफ्ट को जो है वो लगाना है। तो जो ड्रायर की शाफ्ट थी वो पुली के अंदर जो मैंने अच्छे तरीके से लगा दी है, अब देख सकते हैं। तो अब हमने इसके अंदर जो स्क्रू नट इसका ओपन किया था उसको आपने देखना है कि उसको आपने अच्छे तरीके से टाइट करना है। अगर वो ढीला रहेगा तो बाद में, क्योंकि मोटर जो होती है उसमें घूमना होता है, तो वो फिर खुल भी सकता है, तो खुलने की वजह से कोई भी मसला बन सकता है। तो बाद तो ड्रम जो है वो भी हमारा फिट हो चुका है। तो ड्रम को फिट करने के बाद इसका जो ऊपर टाइमर वाला पैनल हमने खोला था अब उसको हमने फिट करना है। तो इसकी वायरें जो है ये आप देख सकते हैं कि ड्रम के ऊपर वाली साइड पे ये जो पाइप लगे हुए हैं इनके अंदर से हमने इसकी जो वायरें थी वो गुजार लेनी है। वो नीचे हमारी जो वायर है वो आ चुकी है। तो इसका जो पैनल है इसकी फिटिंग करने के बाद इसके जो स्क्रू नट हमने ओपन किए थे इनको भी हमने जो है वो अच्छे तरीके से लगा देने। तो इसके स्क्रू नट लगाने के बाद फिर हम इसके जो कनेक्शन हमने ओपन किए थे उनको लगाने के बाद हमारी जो ड्रायर मशीन है वो मुकम्मल तैयार हो जाएगी, सील चेंज हो चुकी है। तो उसके कनेक्शन करने के बाद मैं आपको इसको चला के भी दिखाऊंगा कि हमारा जो फॉल्ट है वो क्लियर हुआ है कि नहीं। इसके जो स्क्रू नट है मुकम्मल
तरीके से मैंने लगा दिए। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो ड्रम है वो भी बिल्कुल फ्री है। इससे हमें ये पता चलेगा कि हमारी सील जो है वो अच्छे तरीके से फिट हो चुकी है। इसके कनेक्शन ये वही हो गया कि हमने यहाँ से इसकी वायरें काटी थी, 2 वायरें होती हैं, क्योंकि इसका जो टाइमर होता है वो 5 मिनट का होता है। तो इसके अंदर से एक ही तार न्यूट्रल या फेस ही आप गुजार सकते हैं। कि जो वॉशिंग मशीन का टाइमर होता है उसके वो कनेक्शन थोड़े से डिफ़िकल्ट होते हैं, क्योंकि उसके अंदर 2 वे भी होना होता है, उसमें बेल भी चलानी होती है, और कैपेसिटर की वायरें होती है, मोटर के होते हैं। इसके अंदर सिर्फ से वो 5 मिनट ही लगने होते हैं, जिस वजह से इसके अंदर से एक फेस के न्यूट्रल आप गुजार सकते हैं। तो इसके कनेक्शन की जो 2 वायरें थी वो मैंने मुकम्मल तरीके से लगा दिए। इनको लगाने के बाद अब मैं जो है इसको आपको ऑन करके चेक करवाता हूँ। कनेक्शन इसके मुकम्मल करने के बाद आपने इसके जो कनेक्शन हो गया उसको आपने किसी प्लास्टिक कवर की मदद से ढक देना, यानी इसके प्लास्टिक कवर जो होता है ये शॉपर को कनेक्शन के ऊपर अच्छे तरीके से लिपेट के ऊपर टेप कर देनी है, क्योंकि इसके अंदर नमी होती है या नीचे से अगर पानी पड़ जाएगा तो फिर शॉर्ट सर्किट हो सकता है। ये वायर के ऊपर 2 सुराख दिए हुए हैं इन्होंने मेन सप्लाई के ऊपर। तो जो कनेक्शन है उनको आपने अंदर की तरफ रख के केबल टाई की मदद से इसको अच्छे तरीके से लगा देना है। इससे ये होगा कि हमारा जो कनेक्शन है वो बॉडी के साथ ऊपर ही लगे रहेंगे, नीचे नहीं लगेंगे, ताकि इसको नमी ना लग सके। तो इसके कनेक्शन जो है वो भी हम मैंने मुकम्मल कर दिए हैं। तो अब जो ड्राई मशीन है इसको मैं सीधे करके आपको ऑन करके चेक करवा देता हूँ, तो बाद में हम इसका कवर लगाएंगे। तो इसको हम ऑन करके देखते हैं कि जो हमने इसकी सील चेंज की, हमारा जो पहले इसके अंदर फॉल्ट था कि साउंड आ रहा था वो क्लियर हो चुका है या नहीं। ड्रायर मशीन जो है इसको मैं सीधा कर लेता हूँ। तो इसका शू लगा के हम इसको ऑन कर लेते हैं, तो आप इसका साउंड चेक कर सकते हैं। दोस्तों हमारा जो फॉल्ट था वो क्लियर हो चुका है। जो पहले इसके अंदर से कर कर की आवाज़ आ रही थी वो ख़त्म हो चुकी है। तो ये भाई बहुत ज़्यादा शोर था जिस वजह से आपको अच्छे तरीके से पता नहीं लगा, लेकिन इसका जो साउंड है वो ख़त्म हो चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो मुझे इजाज़त दीजिए, मैं आपको मिलता हूँ अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।